الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد الله تعالى كإرشاده وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. آج 20 شعبان 1442 ہجری 3 اپریل 2021 عیسوی کے دن میں 3 بجے سے پہر مولانا ولی رحمانی رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا. مولانا ولی رحمانی کے انتقال سے ایک دور کا خاتمہ ہو گیا ہے. جو لوگ اس دور کو جانتے ہیں, اس کی تاریخ سے واقف ہیں, اس کے نشیب و فراز سے واقف ہیں, وہ جانتے ہیں کہ مولانا ولی رحمانی کی وفات محض ایک عالم کی, ایک دینی فکر رکھنے والے کی, ایک ذمہ دار کی وفات نہیں ہے, بلکہ ایک عہد کا خاتمہ ہے. اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک سلسلے کا خاتمہ ہے. جہاں تک مولانا ولی رحمانی رحمت اللہ علیہ کا تعلق ہے, اصلاً اپنے بچپن سے مجھے ان کے دادا اور تحریک ندوۃ العلماء اور دارالعلوم ندوۃ العلماء کے صدر و ناظم حضرت مولانا سید محمد علی مونگیری حسنی اور حسینی رحمۃ اللہ علیہ سے ایسا تعلق رہا کہ میں نے جس دور سے فکری کتابیں پڑھنا شروع کیں, سوانحی کتابیں پڑھنا شروع کیں, تو مجھے یاد ہے کہ سب سے پہلے تو میں نے تاریخ دعوت و عزیمت کی پہلی جلد پڑھی تھی, اور اس کے بعد قریبی دور میں, یہ بات 1971-72 کی ہے, کہ پھر میں نے بڑے شوق و ذوق سے اپنے حقیقی ماموں مولانا سید محمد الحسنی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب حضرت مولانا سید محمد علی مونگیری رحمۃ اللہ علیہ کا مطالعہ کیا, بلکہ کہنا چاہیے کہ شوق کے ہاتھوں سے لیا اور بڑے جذبے سے اس کتاب کو پڑھا. میں مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ اپنے نانا کی کتابوں سے, فکر سے بھی, مضمون سے بھی, اسلوب سے بھی سب سے زیادہ متاثر ہوا, اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ میری علمی جستجو کا جو آغاز ہے اور فکری دنیا میں میں نے قدم رکھا ہے, تو اس میں بنیادی طور پر حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں نے میری رہنمائی کی. اور جو ان کی کتابیں میرے اس دور سے پہلے لکھی جا چکی تھیں ان کو پڑھا, اور پھر جو کتابیں 1971 کے بعد تصنیف ہوتی رہیں, ادھر تصنیف ہوتی تھی بلکہ دوران تصنیف بھی یہ موقع ملتا تھا کہ میں ان کتابوں کے مضامین سے مطلع ہوتا تھا, ان کے صفحات پڑھتا تھا, اور براہ راست مولانا سے ان کے بارے میں گفتگو سنتا تھا. پھر کیونکہ مولانا محمد الحسنی رحمۃ اللہ علیہ مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا پرتو تھے, ان کا ذیل تھے, ان کے ترجمان تھے, اور مولانا کا قلم ان کو ملا تھا. کاش کہ مولانا کی زبان بھی ملتی تو وہ سب سے بڑے خطیب بھی ہوتے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ عربی اور اردو زبان میں
انا محمد الحسنی رحمت اللہ علیہ مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمت اللہ علیہ کے ایسے ترجمان تھے کہ دونوں کی تحریروں کو الگ کرنا مشکل ہوتا تھا اور دھوکہ ہوتا تھا کہ جو کچھ مولانا محمد الحسنی نے لکھا وہ غالباً مولانا ابو الحسن علی نے لکھا. تو میں نے بہت شوق سے یہ کتاب پڑھی اور میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ مجھے جن شخصیات سے ہندوستان کی تاریخ میں آخری دور کی تاریخ میں جن شخصیات سے بڑی محبت ہوئی اور میں نے ان کے فکر کو جذب کرنے کی کوشش کی اور میں فکری طور پر ان کا دیوانہ رہا، ان میں حضرت مولانا سید محمد علی مونگیری رحمت اللہ علیہ کی شخصیت اور حضرت مولانا شیخ الہند محمود الحسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ کی شخصیت اور پھر میرے نانا حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمت اللہ علیہ کی شخصیت. بہت سی شخصیات کو اللہ تعالیٰ نے سمجھنے کا پڑھنے کا موقع دیا، لیکن یہ تین شخصیات ایسی ہیں جنہوں نے میرے دماغ پر، میرے دل پر، میری فکر پر گہرے اثرات ڈالے ہیں. اور اس لیے اپنی تعلیم کے دوران مجھے تحریک ندوہ کی ایسی فکر تھی اور مجھ پر اتنی غالب تھی، میرے دماغ پر وہ تحریک مستولی تھی، اور اسی کا یہ نتیجہ تھا کہ جب عالمیت کے درجے سے ہم لوگوں کو فراغت حاصل ہو رہی تھی، اور یہ بات 1974 کی ہے، تو اس وقت ہمارے درجے میں 32 طلبا تھے اور ہم نے ایک ایسے جلسے کا فیصلہ کیا جو ندوے کی تاریخ میں طلبا کی طرف سے نہ اس سے پہلے ہوا تھا نہ اس کے بعد آج تک ہوا. ہم لوگوں نے 32 طلبا نے 32 موضوعات پر جتنے علوم بعد اس جلسے کی جو تیاریاں، وہ بھی ایک نئی مثال تھی ندوے کی تاریخ میں، یعنی طلبہ کی طرف سے جہاں تک جلسوں کے انعقاد کی بات ہے کہ وہ ایک نیا اجلاس تھا. اور جو بھی اس کی تفصیلات جاننا چاہتا ہے تو 1974 میں تعمیر حیات کا وہ ایڈیشن پڑھ لے جو اسی کے لیے بطور عدد خاص نمبر کے طور پر نکالا گیا تھا. اس لیے میں نے اس کا حوالہ دیا کہ 1974 میں جو عظیم الشان اجلاس ندوۃ العلماء میں ہم نے منعقد کیا، ہم نے حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے درخواست کی کہ آپ اس کی صدارت فرمائیں، اور یہ وہ موقع تھا جب ندوے کی شورا کا جلسہ منعقد ہو رہا تھا. تو حضرت مولانا نے مجھ سے کہا کہ مولانا منت اللہ رحمانی کو صدر بناؤ. میں مولانا رحمت اللہ منت اللہ رحمانی کی خدمت میں حاضر ہوا، اور میں نے ان کو ندوے کے شورا کے جلسوں میں دیکھا تھا، لیکن یہ پہلا موقع تھا کہ میں نے ان کی خدمت میں حاضر ہو کر درخواست کی کہ ایک ایسا جلسہ ہم لوگ منعقد کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کی صدارت ہو. ظاہر ہے کہ مولانا منت اللہ رحمانی کی ایک تو شخصیت بڑی پرجلال تھی، بڑی پرجمال تھی، اور گویا ان کی شخصیت میں ہم مولانا سید محمد علی مونگیری کو دیکھا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے مولانا منت اللہ رحمانی کو ایک بڑا جلال دیا تھا، فیصلہ کن بات کرتے تھے، بڑی سے بڑی شخصیت ہو، بڑے سے بڑا موقع ہو، جو بات حق ہوتی اور جو بات انہیں کہنا ہوتی پوری قوت سے کہتے، فیصلہ کن انداز سے کہتے. اس کے بھی متعدد واقعات ہیں جن کی تفصیل میں مجھے اس وقت جانا نہیں ہے. تو 1974 سے بانی ندوہ کے فرزند ارجمن سے میرا تعلق ہوا اور مجھے ان سے محبت ہوئی، میرے دل میں ان کی قدر بیٹھ گئی. میری ان سے ایک ملاقات نیپال کے کٹھمنڈو میں ہوئی، اس اتفاق کی بات تھی کہ اس وقت وہ بھی تشریف لائے تھے اور مولانا نظام الدین صاحب ناظم امارت شریعت بھی تشریف لائے تھے. کٹھمنڈو کی جامع مسجد میں ایک اجلاس تھا جس میں اس عاجز و فقیر کا بھی بیان تھا اور ان حضرات کا بھی بیان تھا. پھر اس کے بعد ایک ایسا موقع آیا جس میں میں پھلواری شریف گیا اور عمارت شریعہ کے نظام کو دیکھا، اس حالت میں دیکھا جب مولانا مجاہد الاسلام صاحب جو گویا سب سے بڑے قاضی تھے اس عمارت شریعہ کے تحت، وہ ایک کھپریل کی چھت کے نیچے فقیرانہ انداز سے بیٹھے تھے. اس وقت وہ عمارت تیار نہیں ہوئی تھی جو بہت بعد میں تیار ہوئی. تو میری ان سے ملاقات ہوئی، میرا ان سے پہلا تعارف ہوا، اور تعارف بھی واقعہ یہ کہ زیادہ تفصیل سے نہیں ہوا، بس میں نے ان کو اس حال میں دیکھا. اور
मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के घर पर मेरी मुलाकात हुई, और ख़ास तौर पर उस वक्त उनसे तारुफ हुआ। 1984 की लगभग बात है जब इमारत शरिया की तामीर हुई थी और अस्पताल भी कायम किया गया था, बहुत से और शोबे वहाँ पर नहीं थे, तो उनसे मेरा तारुफ। ये वो दौर है जिसमें मौलाना वली रहमानी से मेरा कोई तारुफ नहीं था, उनके वालिद से मेरा तारुफ हुआ। और उनके वालिद ने, वाकया ये है कि 1974 के बाद, तो 1974 के हमारे इजलास में हज़रत मौलाना मिन्नतुल्ला रहमानी ने सदारत फरमाई, और फिर वो वक्त भी आया कि मैं मुंगेर हाजिर हुआ, मौलाना मिन्नतुल्ला रहमानी के घर पे हाजिर हुआ। बड़ी शफ़क़त फरमाई, बड़ी मोहब्बत अता फरमाई, और बड़ी अच्छी ज़ियाफ़त फरमाई, और बस तोहफ़े भी अता फरमाए। तो वाकया ये है कि मैंने जितना सोचा था उनके बारे में उससे ज़्यादा बेहतर पाया। फिर उसके बाद जाहिर है कि वो दौर आया कि जिसमें मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के स्टेज पर मुझे भी पहुंचने का मौका मिला। उसकी वजह ये थी कि मौलाना मिन्नतुल्ला रहमानी ने उस दौर से, जब जमीयत शबाबुल इस्लाम का अमल बड़ी कुव्वत के साथ शुरू हुआ, ये बात रह गई कि 1974 में जो इजलास हम लोगों ने किया था, उसी इजलास के इख्तिताम के बाद हम सब तलबा ने जमीयत शबाबुल इस्लाम कायम की, और ये तलबा की तंजीम थी जो 1974 में, 1975 में, 1976 में काम करती रही। इस तरह के मैं पूरी तरह शरीक रहा, लेकिन 1977 में फिर मुझे रियाज जाना हुआ, और 1980 तक मेरा रियाज में क़याम रहा, और इस दौरान मेरे साथी जमीयत के कामों को देखते रहे। 1980 के बाद फिर जब तहरीक का अमल शुरू हुआ और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में उसके जलसे शुरू हुए, और यहाँ तक के जब 84 में तहरीक शुरू हुई, तो उस वक्त जमीयत शबाबुल इस्लाम, जिसका मकसद एक तो ये था कि नौजवानों में तहरीक नदवतुल उलमा को ज़िंदा किया जाए, दूसरा मकसद ये था कि हज़रत मौलाना अबुल महसिन सज्जाद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इमारत शरिया का जो काम अंजाम दिया बिहार की सरजमीन पर, उसको पूरे मुल्क में दोबारा ज़िंदा करने की कोशिश की जाए। और ये बात सुना दूं कि जिस ज़माने में ज़बरदस्त तहरीक मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की चल रही थी और उसके जलसे मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में हो रहे थे, और 3-3 लाख और 5-5 लाख के मजमे थे, तो उस वक्त जो नौजवान उन जलसों में ख़िताब कर रहा था, हज़रत मौलाना आलिमिया साहब का ख़िताब, मौलाना मिन्नतुल्ला साहब का ख़िताब, मौलाना मुजाहिदुल इस्लाम साहब का ख़िताब, और जनाब सिकंदर साहब हैदराबाद के सिकंदर साहब का ख़िताब, और जनाब अब्दुर्रहीम कुरैशी साहब का ख़िताब, ये सारे ख़िताबात थे, और भी बहुत से मुल्क के ज़ुआमा थे जिनके ख़िताबात होते थे, लेकिन अल्लाह का ये फ़ज़ल है और पर्सनल लॉ बोर्ड की तारीख में और रिकॉर्ड में महफूज है कि उसी दौर से इन बुज़ुर्गों के साथ इस फ़कीर नौजवान के भी खिताबात होते थे, और इस एतबार से तारुफ फिर लोगों में होता चला गया। और मौलाना मिन्नतुल्ला साहब ने मुझको उस जवानी में पर्सनल लॉ बोर्ड का मेम्बर बना दिया, और उसके जलसों में मुझे बुलाने लगे, हिम्मत अफजाई फरमाने लगे। तो इस एतबार से 84-85 से मैं पर्सनल लॉ बोर्ड में शामिल हो गया। किसी ने अगर कभी मौलाना से ये सवाल किया कि इतनी कम उम्र लोगों को भी आपने पर्सनल लॉ बोर्ड में ले लिया, तो फरमाया कि मैं सेकंड लाइन तैयार कर रहा हूँ, ये मौलाना का जवाब होता था। मौलाना मिन्नतुल्ला रहमानी बड़े ही ज़हीन इंसान थे, बड़े ही मर्दुम शनास थे, और इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने ही मौलाना मुजाहिदुल इस्लाम को कौम और मिल्लत के सामने एक काजी की हैसियत से, एक दाई की हैसियत से, एक खतीब की हैसियत से, एक मुफक्किर की हैसियत से पेश किया। तो ये दौर गुज़रता रहा, और मेरा ताल्लुक मौलाना मिन्नतुल्ला रहमानी से मुसलसल कायम रहा, यहाँ तक कि वो वक्त आया कि मौलाना मिन्नतुल्ला रहमानी इस दुनिया से रुख्सत हो गए, और फिर दौर मौलाना वली रहमानी का शुरू हुआ। खानकाह रहमानी की उन पर ज़िम्मेदारी आ गई, जामिया रहमानी की ज़िम्मेदारी उन्होंने संभाली, और इसमें कोई शक नहीं है कि मौलाना वली रहमानी को अल्लाह ताला ने जो दिमाग दिया,
जो जहनी सलाहियतें अता फरमाई, साथ ही साथ उनको जो कलम की रवानी अता फरमाई और ज़बान की तलाकत अता फरमाई, ये सारी ऐसी नेमतें और दौलतें थीं जिनकी बुनियाद पर मौलाना वली रहमानी किसी भी मजमे में अपनी शख्सियत को तस्लीम करवा लेते थे। और उनका जो भारीपन था और वो बुज़ुर्गों के वारिस थे और बहुत बड़ी शख्सियत से उनका ताल्लुक़ था, उनके दादा दारुल उलूम नदवतुल उलमा बल्कि तहरीक नदवतुल उलमा के बानी, और उनके वालिद साहब मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के पहले दिन से जनरल सेक्रेटरी, जब हजरत कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह को 1972 में पर्सनल लॉ बोर्ड का सदर बनाया गया, तो माना मिन्नतुल्लाह साहब रहमानी उन बुनियादी अफराद में थे जिन्होंने उस तहरीक को खड़ा किया और वो उसके जनरल सेक्रेटरी बने। माना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह का इंतखाब हुआ तो माना मिन्नतुल्लाह उनके साथ भी उसी तरह रहे जैसे मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ रहे। तो अब उनका भी दौर जब ख़त्म हुआ और जिम्मेदारी माना वली रहमानी साहब पर आई, तो माना वली रहमानी साहब ने बड़ी खुश उसलूबी के साथ जामिया रहमानी को भी संभाला और खानकाह रहमानी को संभाला, और इस बात की कामयाब कोशिश की कि कोई खला महसूस ना होने पाए और अपने दादा और अपने वालिद के नक्श कदम पर वो चलें और खानकाह आबाद रहे और जामिया रहमानिया न सिर्फ आबाद रहे बल्कि तरक्की करता चला जाए। और इसमें कोई शक नहीं कि मौलाना वली रहमानी के दौर में जामिया रहमानी ने जो तरक्कियाँ की हैं ज़ाहरी भी एतबार से और बातनी एतबार से, वो ऐसी तरक्कियाँ हैं जिनका एतराफ़ सबको है। मुंगेर की सरजमीन पर जामिया रहमानी, इसमें कोई शक नहीं कि मौलाना सैयद मोहम्मद अली मुंगेरी रहमतुल्लाह अलैह के अफकार की तर्जुमान है, और जिस तरह जदीद व कदीम का संगम बनाने की उन्होंने कोशिश की बल्कि बहुत आगे बढ़कर असरी उलूम के भी इदारे कायम फरमाए, ये एक ऐसा अमल है जिसमें मौलाना वली रहमानी को और दीगर उलमा पर इम्तियाज़ हासिल है। और वो एक तरफ बड़े मरंजा मरंज थे और कहीं पर उनकी सख्ती का भी इजहार होता था जिसकी बुनियाद पर बहुत से लोग नाला भी हो जाया करते थे, और इसमें भी कोई शक नहीं कि उनको बिहार की जो इमारत शरिया मिली और इमारत शरिया के इंतज़ामात मिले, इसमें बहुत से इख्तलाफात भी सामने आए, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि जिन शख्सियात के वो नुमाइंदा थे और जो इल्म उनके पास था और जो ज़बान थी और जो कलम था उसकी वजह से वो इसके मुस्तहिक थे। और पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि असलन उन्हीं की क़ियादत थी, उन्हीं की रहनुमाई थी, उन्हीं के फ़ैसले होते थे। हमारे सदर मोहतरम इत्तेफाक फरमाते थे, उनकी तायीद करते थे, और क्योंकि मजमूई तौर पर जो राय तय पाती थी उस राय का इजहार होता था, लेकिन मौलाना मुजाहिदुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह के बाद मौलाना वली रहमानी ही तर्जुमान भी थे, वो जनरल सेक्रेटरी भी थे और तर्जुमान भी थे। एक वक्त ऐसा हुआ कि मौलाना सज्जाद साहब दामत बरकातहुम को तर्जुमानी सौंपी गई, उसके बाद फिर हालात कुछ इस तरह के हुए कि तर्जुमानी उनके ज़िम्मे नहीं रही, लेकिन ख़ुद मौलाना वली रहमानी जब भी होते और जलसे को चलाते तो वो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तारीख के भी अमीन होते, उसके फ़िक्र के भी अमीन होते, उसकी तर्जुमानी भी बड़ी ताकतवर करते, और जो भी मेम्बरान होते उनसे उनका जो ताल्लुक था वो क्योंकि दोस्ताना था, ऐसे भी थे कि जिनको वो बुज़ुर्ग मानते थे, उनकी कदर करते थे, और ज़्यादातर उनके खुर्द थे जो उनकी बात मानते थे। और मैं हमेशा माना वली रहमानी को माना मिन्नतुल्लाह साहब रहमानी और फिर मौलाना मोहम्मद अली मुंगेरी की शख्सियत के साथ देखता था।
मुझे मौलाना वली रहमानी से जो एक ख़ास ताल्लुक़ था, मुझे ख़ास मोहब्बत उनके साथ रही है। और उसकी बुनियादी वजह ये नहीं है कि मैं उनकी शख्सियत से मुतासिर रहा, मुझे उनसे इख्तलाफ़ भी रहा। बास-बास मौक़ों पर पर्सनल लॉ बोर्ड की आमिला की मीटिंग में थोड़ी बहुत नोक झोंक भी हुई, लेकिन उसके बावजूद मुझे उनकी कदर रही, मुझे उनसे मोहब्बत रही। और उस मोहब्बत में सबसे ज़्यादा जिस बात को दखल था वो ये कि मौलाना मोहम्मद अली मुंगेरी रहमतुल्लाह अलैह की मोहब्बत क्योंकि मेरे वजूद में दाखिल हो गई थी। और बिल्कुल इब्तिदाई तालिब इल्मी से और जमीयत शबाब उल इस्लाम मैंने कायम ही इसीलिए की थी कि तहरीक नदवा को फिर से ज़िंदा किया जाए। और सिर्फ तहरीक नदवा नहीं, जितने भी हमारे बुज़ुर्गों के काम हैं, चाहे वो मजलिस मुशावरत का काम हो या इमारत शरिया का काम हो या दीनी तालीमी कौंसिल का काम हो, ये हमारे बुज़ुर्गों के काम नौजवान नस्ल को मुंतकिल हो, नौजवान नस्ल उनकी ज़िम्मेदारी को संभाले, असलन ये मकसद रहा। इसलिए मैं मौलाना वली रहमानी साहब की दिल से कदर करता था। और उसकी ख़ास वजह फिर जैसे मैं अभी बयान किया कि मौलाना मोहम्मद अली मुंगेरी रहमतुल्लाह अलैह से जो मुझे मोहब्बत है, जो उनकी उनसे मुझे अकीदत है और उनसे जो मेरा ताल्लुक़ है, वो लोगों को नहीं मालूम है। लेकिन अगर मेरी मुज़क्किराती लोग पढ़ें तो उनको अंदाज़ा होगा कि ये रब्त किस किस नौयत का रहा है और उसका इजहार किस किस तरह हुआ है और जिस तहरीक को शुरू किया गया है उसका पस मंज़र क्या है। तो मौलाना वली रहमानी साहब वाक़ ये है कि जिस खला को पुर किए हुए थे, चाहे वो खला खानकाह रहमानी का हो या वो खला जामिया रहमानी का हो या पर्सनल लॉ बोर्ड का हो या इमारत शरिया का हो, मुझे दिख नहीं रहा है कि उस खला को पूरा करने वाला कोई शख्स ऐसा है जो अब उनका अच्छा मुतबादल बन जाएगा। बज़ाहिर मुझे ऐसा दिख नहीं रहा है, लेकिन फिर भी मेरे अजीज़ दोस्त हैं मौलाना सज्जाद नौमानी दामत बरकातुहुम, मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से उन्हें कबूल करना चाहिए। इस मनसब के सबसे ज़्यादा अहल इसमें कोई शक नहीं है कि मौलाना खालिद सैफुल्ला रहमानी हैं। मौलाना खालिद सैफुल्ला रहमानी फ़कीहुल असर हैं, बड़े साहिब फ़िक्र हैं, दर्दमंद हैं, नेक और साले और मुत्तकी हैं। और इसके साथ साथ उनकी नज़र बड़ी वसी है। इस एतबार से मैं ये समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा इस्तेहकाक उनका है, लेकिन वो इस वक्त जिस बीमारी से गुज़र रहे हैं अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाए, तो उसमें जाहिर है कि कोई ज़िम्मेदारी अभी तो उन पर डाली नहीं जा सकती है। ये जो भी अहले शूरा हैं वो गौर करेंगे, सोचेंगे और कोई ना कोई फ़ैसला करेंगे। लेकिन ज़रूरत इसकी है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को एक नई क़ियादत फराहम हो और उसको एक नई ताकत दी जाए और जवान अंसर को ज़्यादा शामिल किया जाए। और जो उसके मकासद हैं वो मकासद सिर्फ़ पर्सनल लॉ के दायरे में न रहें, उसमें शरीयत की वसअत के साथ तोसी होनी चाहिए और उम्मत को हिंदुस्तान के हालात में खिताब करना चाहिए। और वो खिताब सिर्फ निकाह व तलाक़ के मसले से मुतालिक नहीं होना चाहिए, माशरे की इस्लाह के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है उन सब के बारे में सही खिताब होना चाहिए। तो अल्लाह ताला मौलाना वली रहमानी साहब को बुलंद दर्जात अता फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमाए। अल्लाह ताला उनको अपने दादा मौलाना मुंगेरी के साथ, अपने वालिद मौलाना मिन्नतुल्लाह रहमानी के साथ, फिर मौलाना मुंगेरी से पहले जो उनके आबाव अजदाद रहे हैं, बड़े बड़े सुलाहा रहे हैं, अल्लाह ताला अपने असलाफ के साथ उनको इकट्ठा फरमाए और उनको आखिरत की सआदतों से, इज्जतों से, रिफातों से नवाजे। और जो भी कमियां कोताहियां होती हैं अल्लाह ताला उनको माफ़ फरमाए, मगफरत का मामला फरमाए। और जो भी इदारे उनकी निगरानी में रहे हैं उनको अल्लाह अपने फ़ज़ल से और बेहतर फरमाए। जो कुछ हालात आखिरी दौर में पर्सनल लॉ बोर्ड में पैदा हुए और मेरा इख्तलाफ हुआ इस मसले पर कि हिंदू मुस्लिम गुफ्तगू होनी चाहिए, और दूसरी तरफ से ये बात चलाई गई कि जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का होगा वो कबूल किया जाएगा, ये सारी बातें सामने आईं और हकायक़ अपने को साबित करते चले गए। लिहाजा वो भी एक
माजी का हिस्सा हो गया है, अगरचे करीब के माजी का हिस्सा हुआ है, लेकिन अब जो ज़रूरत है वो ज़रूरत है कि एक ऐसी शरीयत काउंसिल हो। ज़रूरत इसकी है कि मिल्ली शनाख्त के लिए जिस तरह शरीयत का तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है और हर पहलू से उसका तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है, अब उस तहफ़्फ़ुज़ ही की बात ना हो बल्कि ये बताया जाए कि ये शरीयत सिर्फ मुसलमानों की नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से पूरी इंसानियत के लिए शरीयत है। जब तक ये बात हम समझानी नहीं पाएंगे कि कुरान सबकी किताब है, नबी सबके नबी हैं और इस्लाम सबके लिए है और शरीयत सबके लिए है, ये कोताही हुई है मुसलमानों से, बड़ी संगीन कोताही हुई है कि वो ये नहीं समझा सके, अपनी अपनी डफली बजाते रहे कि शरीयत हमारी है, कुरान हमारा, फला हमारा, तो इसका मतलब ये हुआ कि दुनिया की जो दूसरी कौमें हैं वो उसकी ना मुखातब है, ना ये अमानत उन तक पहुँचाने की जिम्मेदारी हम पर आयद होती है। इससे ये सारा नुकसान हुआ है। इस नहज को अब बदलना पड़ेगा और अगर इस नहज को बदलने वाला कोई अच्छा जनरल सेक्रेटरी आ गया जो सिर्फ जनरल सेक्रेटरी ना हो बल्कि उसके अंदर एक दाई का तड़पता हुआ दिल हो, जिसके अंदर सही इस्लामी फिक्र हो, जिसके अंदर अंबियाए किराम के वो जज्बात हो, उनका कोई शिम्मा हो जो उनको तड़पाता था, वो पूरी कौम को वो मुखातब करते थे। जाहिर है कि हर नबी अपनी कौम की बात करता था लेकिन आखिरी नबी सैयदुल अव्वलीन वल आखरीन ने पूरी दुनिया इंसानियत को खिताब किया, तो आज क्या बात है कि हम अपने मुल्क के जो रहने वाले उनको भी खिताब नहीं कर पा रहे? उनको खिताब करते हैं तो शिकायतें करते हैं, खाना मांगते हैं, रोटी मांगते हैं, कपड़ा मांगते हैं, मुलाजमत मांगते, क्या भिकमंगी है ये मिल्लत? हमको ये मौके बदलना पड़ेगा और इस मौके को बदलने के लिए जरूरत है नई कुव्वत की, नई ताकत की, नए फिक्र की, नए मोहम्मद अली मुंगेरी की, और जरूरत है नए शेखुल हिंद की। जरूरत है कि ये शख्सियत फिर से सामने आए और ये अपना बड़ा किरदार अदा करें। बहरहाल ये कुछ जज्बात भी हैं, कुछ तारीख़ी हवालात भी हैं। मौलाना वली रहमानी साहब रहमतुल्लाह अलैह से जो मेरे ताल्लुकात रहे हैं, जिस अंदाज के, जिस नौइयत के उनका थोड़ा सा इजहार है, बस इस बात पर इक्तफा करता हूँ और जो रुख्सत हो गए उनके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला अपने फजल व करम से, अपनी मगफरत से, अपनी रहमत से, अपने आफ़ो करम से और दराजात बुलंद से उनको नवाज दे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।